तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है आगरा बाइक मैकेनिक। तो दोस्तों, हमारे पास हीरो की सुपर स्प्लेंडर आई हुई है। तो इसमें हम इसका रिस्टोरेशन करेंगे क्योंकि इसकी हालत काफ़ी ख़राब हो रखी है। तो इसे हम खोलते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक से ज़रूर करें। तो इस वीडियो को हम दो पार्ट में डालेंगे। पहले पार्ट में हम इस गाड़ी को खोलेंगे, सेकंड पार्ट में हम जब ये गाड़ी पेंट होकर आएगी तो इसे हम फिटिंग करेंगे। तो उस वीडियो को हम इसके सेकंड पार्ट में डालेंगे। तो अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो इसे जल्दी से आप फॉलो कर लीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। दोस्तों, गाड़ी पूरी खुल चुकी है। अब हम इसे डेंट पेंट के लिए भेजते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं इसके सेकंड पार्ट में।